अमरीकी दारुल-हुकूमत वाशिंगटन और इसकी करीबी रियासतों में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी हुई। वाशिंगटन डीसी में 9 इंच तक बर्फ पड़ी है। इसके बायस इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। स्कूल्स भी बंद है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुअत्तल होकर रह गई है। वर्जीनिया और मैरीलैंड सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं। बाज़ मकामात पर 12 इंच तक भी बर्फ़ रिकॉर्ड की गई है। दर्जनों हादसा भी रिपोर्ट हुए हैं। शदीद मौसम की वजह से परवाज़ें भी मुतासर हो रही हैं। सिर्फ पीर के रोज़ दुनिया भर में 4300 से ज़ायद परवाज़ें मनसूख हुई। 2800 परवाज़ों का ताल्लुक अमरीका से था।